नमस्ते पापा जी, नमस्ते। किरण नालायक, दारू भी क्या है? नहीं पापा, काफी दारू है? नहीं नहीं। और अंकल जी कैसे हो आप? अरे बेटा अंकल मत बोलो, अभी भी मैं इतना जवान हूँ कि 15-20 लड़कियां तो ऐसे ही मेरे को प्रपोज कर देती है। अच्छी बात है अंकल जी, बड़े दिनों बाद मिले आप। फिर अंकल जी बोला आपने दिल दुखा रहे हो बेटा तुम बार बार मेरा। अरे बेटा मेरी बात ही खत्म नहीं हुई। किरण नालायक क्या हो गया? किरण अभी तो तेरे इसमें से बदबू आ रही थी। नहीं आ रही थी। शायद मेरी कुत्ते जैसी नाक खराब हो गई है। हाँ पापा। चल घर चल। चलो। गुजरेंगे हम नहीं सुधरेंगे। ऊपर आ। क्या हुआ? अरे ऊपर आ, फिर बताऊंगा। आओ आता हूँ। हाँ भाई बोल, क्या काम है? अरे भाई वो नीचे मेरी गाड़ी में चाबी लगी थी, निकाल के लिया यार। लूंगा या खुदा से मांग लाऊंगा तेरे नाम। मालकिन आप टेंशन मत लो, आपके और आपके डैड को मैं बचाऊंगा। तुझे मना किया था ना किसी को बताने के लिए, अब देख तेरे डैड का क्या करता हूँ। लूटा के फिर उड़ ना पाया। अब तू घर से तब तक नहीं निकलेगा जब तक तू अपने बंदे को कॉल करके ये नहीं बोलता कि डैड को छोड़, वरना जान से मार डालूंगा। भाई प्लीज छोड़ दो। हाँ मैं बोल दूंगा। फोन ले और कॉल लगा उसको। उड़ ना पाया गिरता हो। हेलो, ऐश्वर्या के डैड को कुछ नहीं होना चाहिए, उन्हें छोड़ दो। भाई लो बोल दिया। बादल ही थे वो कहता रहा मगर के अल्लाह के। मालकिन आप रोना बंद कर दो, अब सब कुछ सही हो गया। थैंक यू रमेश, अगर आप ना होते तो शायद मैं अपने डैड को नहीं बचा पाती। आपकी वजह से मुझे 2 वक्त का रोटी मिलता है। क्या आपके लिए